The Constitution of India, Preamble. We, the people of India, having solemnly resolved to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic and to secure to all its citizens justice, social, economic and political, liberty of thought, expression, belief, faith and worship, equality of status and of opportunity, and to promote among them all fraternity, assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of the nation. In our Constituent Assembly, this 26th day of November 1949, do hereby adopt, enact and give to ourselves this Constitution. Hi, Namaste, mere pyare bachcho. वेलकम बैक टू हिंदी क्लास. तो आप लोग सब बढ़िया हैं? ओके, तो चलिए हिंदी पढ़ते हैं. सबसे पहले मैं आपसे एक प्रश्न पूछती हूँ. आप लोग कितने बजे सुबह उठते हैं? एट व्हाट टाइम यू गेट अप इन द मॉर्निंग? यस, आई नो यू आर थिंकिंग, इज़न्ट इट? दोज हु यूज्ड टू गेट अप अर्ली ऑल्सो आर नाउ गेटिंग अप लेट बिकॉज यू डोंट हैव स्कूल नाउ, इज इट राइट? यस. So children, getting up early in the morning is really a blessing. Have you heard the proverb which says early to bed and early to rise makes a person healthy, wealthy and wise? Isn't it? In small classes you might have heard this proverb. So it is very true, isn't it? So mornings when we get up, no, early mornings, like nowadays sunrise happens like after 6 only. It is winter season, no? So if you get up at 6, can see after some time the sun slowly rises and you can see the beauty of the mornings, the cool wind, the cool breeze you can say, and the freshness in the mornings, you have to experience that. Okay, it is like a blessing for human beings. We human beings only, we can only appreciate these things. So these, the freshness in the morning, the energy, the beauty of the early morning scenes, this we have to experience. Okay, you can see, we can go outside and you can just walk, just have a walk around your house. You can see the leaves, the flowers, the trees, how they all look so fresh, isn't it? So we get that freshness from them if we walk around the garden. So we have to see that beauty of the sunrise, everything we have to enjoy, because only we can appreciate these things in the nature. Okay, so who has done all these, who has created all these things? We all know the great power, the universal power has created all these things. We call him God, isn't it? We call him in different names. So this universal power, this Shakti, we say, so has created so many beautiful things, right? So all these things we have to enjoy, we have to appreciate and we have to thank for it, right? So here in this Hindi lesson, we are going to read a poem. That poem also says about the same. That is, the name of the poem is "Tab Yaad Tumhari Aati Hai." ये poem लिखा है राम नरेश त्रिपाठी जी ने. ये हमारे unit 4 में second chapter है. Okay, हमने राजा का दरवाज़ा पढ़ा था, उसके बाद ये है "तब याद तुम्हारी आती है." इस पोएम में हम क्या देखेंगे? प्रकृति का जो सौंदर्य है उसको देखेंगे, और इसमें कवि क्या कहते हैं, कवि इस सौंदर्य को, सुबह का सौंदर्य, जो सौंदर्य होता है, सुंदरता दिखती है प्रकृति में वो, और जो रात का सौंदर्य है, फिर जो बारिश में जो सुंदरता हमें दिखती है, तो इन सबको इसमें कवि कहते हैं. इन सबको देख कर कवि किसको याद करते हैं? भगवान को याद करते हैं. तो वो कहते हैं तब याद तुम्हारी आती है. याद मतलब रिमाइंड, इट रिमाइंड्स दिस ब्यूटी, ऑल दिस थिंग्स रिमाइंड मी ऑफ यू. तो बच्चों, इकाई 4 में जो कविता है वो हम अभी पढ़ने जा रहे हैं. इसका नाम है "तब याद तुम्हारी आती है." इसके कवि हैं राम नरेश त्रिपाठी जी. ओके, तो पढ़ें कविता, अच्छी तरह ध्यान से सुनिए. जब बहुत सुबह चिड़ियाँ उठकर कुछ गीत खुशी के गाती हैं, कलियाँ दरवाजे खोल खोल
जब दुनिया पर मुस्काती हैं, खुशबू की लहरें जब घर से बाहर आ दौड़ लगाती है, हे जग के सृजनहार प्रभो, तब याद तुम्हारी आती है। चुपचाप चमकते तारों की महफिल जब रात सजाती है, जब चांद शान से उठता है, दिल की दुनिया जग जाती है। कुछ पता नहीं लेकिन ज़रूर वह संदेशा कुछ पाती है, हे जग के सृजनहार प्रभो, तब याद तुम्हारी आती है। जब चमचम बूंदें गिरती हैं, बिजली चमचम कर जाती है, मैदानों में वन बागों में जब हरियाली लहराती है, जब ठंडी ठंडी हवा कहीं से मस्ती ढोकर लाती है, हे जग के सृजनहार प्रभो, तब याद तुम्हारी आती है। सुना आपने, कितनी प्यारी कविता है ना। इस कविता को कई बार पढ़ना है आपको और इसको अपनी फाइल में भी लिखना है। अब बच्चों, इसका मीनिंग देखिए। जब बहुत सुबह चिड़ियाँ उठकर कुछ गीत खुशी के गाती हैं, सो जब व्हेन चिड़िया उठकर, बर्ड्स गेट अप एंड दे, बहुत सुबह मतलब अर्ली मॉर्निंग, अधिरावले, ओके, अधिरावले ई पक्षികൾ എന്താ ചെയ്യാ, എണീറ്റിട്ട് ഡു ദേ ഗെറ്റ് അപ്പ് ആൻഡ് ഗോ ടു ഓഫീസ്, നോ, സോ വാട്ട് ദേ ഡു, ദേ സ്റ്റാർട്ട് ചിർപ്പിംഗ് അല്ലേ, കിളികൾ എന്താണ് സൗണ്ട് ഉണ്ടാക്കില്ലേ, അപ്പോൾ അതിനെയാണ് ഗീത് ഖുഷിക്ക് ഗാത്തി ഹെ അങ്ങനെ പറയുന്നത്. പോയറ്റ് എന്താ ഇവിടെ പറയുന്നത്, കുച്ച് ഗീത് ഖുഷിക്ക് ഗാത്തി ഹെ, സോ ദേ സ്റ്റാർട്ട് സിംഗിങ് ദ സോങ്സ്, ദാറ്റ് ഈസ് ഹാപ്പിലി ദേ സ്റ്റാർട്ട് സിംഗിങ്, ദാറ്റ് മീൻസ് ദേ സ്റ്റാർട്ട് ടു ചിർപ്പ്, ചിർപ്പിംഗ് ഓഫ് ബേർഡ്സ് എന്ന് പറയില്ലേ, സോ ചിടിയ ഉട്ക്കർ ദേ മേ സ്റ്റാർട്ട് മേക്കിംഗ് സൗണ്ട്, ദേ ഗെറ്റ് അപ്പ് ആൻഡ് സ്റ്റാർട്ട് മേക്കിംഗ് സൗണ്ട്, സോ ദാറ്റ് ഇറ്റ് ലുക്സ് ലൈക്ക് ആസ് ഇഫ് ചിടിയ ഓർ ബേർഡ്സ് ആർ singing happily, okay, so kuch geet khushi ke gaati hai, kaliyan darwaze khol khol jab duniya par muskaati hai, kaliyan kya karti hai, kaliyan matlab kya hota hai, buds, pumotille ne kaliyan na varya, aur kaliyan darwaze khol khol, darwaza means we know what is it, door, hai na, to door ko open karti hai, kholna means to open, so these buds will open the doors. What is that? How buds will open the doors? What the meaning is, the buds will open up, no? It will bloom. So, the petals will get open. So, that is, the petals are here. Darwaza means the petals of the buds. Okay, petals of the flowers. Right? So, here, kaliyan darwaze khol khol means the buds will open up and it looks as if they are opening the doors. Jab duniya par muskaati hai and they smile at the world. We know buds, early morning only the buds starts blooming, isn't it? So when it starts blooming, it looks as if it is smiling at the world. Alle, kaliyan jab duniya par muskaati hai, that means poomottalu virinjittu logathine nokkitte punjirikkina pole thonum, punjirikkana, okay. Khushboo ki lehrein jab ghar se bahar aa daud lagati hai, फिर क्या होता है, खुशबू की लहरें, खुशबू मीन्स फ्रैग्रेंस, खुशबू की लहरें, नल्ला मणवल्ले अद, खुशबू की लहरें जब घर से बाहर आ दौड़ लगाती है, तो सुबह ये गार्डन में या फूल फ्लावर विल ब्लूम एंड इट विल स्प्रेड द फ्रैग्रेंस, इज़न इट, द सेम टाइम फ्रॉम हाउस इन इनसाइड द होम ऑल्सो वी विल डू लाइक पूजा एंड वी विल लिट द अगरबत्ती, isn't it, and so the fragrance of that also, the fragrance of that positivity also comes out, okay, so that is khushboo ki lehre, that is the waves of this fragrance will come out from the homes, bahar aa daud lagati hai, it will come out and it will spread everywhere, okay, like how the flowers will bloom and it spread the happiness, it spreads the smile and spreads the fragrance, the same way from our house also, from our home also, the positivity or the fragrance will spread out, okay, it will spreads from the house to the nearby area, okay. He jag ke sirjanhar prabho tab yaad tumhari aati hai, so what kavi is saying, poet kavi kya keh rahe hai yahan pe, ki ye sab dekh kar unko kiski yaad aati hai, sirjanhar prabho ki, that is the creator, the God himself, okay, so he is thinking of
गॉड एंड ही सेइंग हे जग के सृजनहार प्रभो तब याद तुम्हारी आती है आई थिंक ऑफ यू इट रिमाइंड्स मी ऑफ यू. नेक्स्ट तो इसमें कवि किसके बारे में कहते हैं सुबह के समय के सुबह की जो सौंदर्य है सुबह का जो सौंदर्य है उसको यहाँ पे वर्णन किया है कवि ने. नेक्स्ट स्टैंजा में हम देखेंगे कि कवि ने रात का वर्णन किया है रात का जो सौंदर्य है दैट इज़ द ब्यूटी ऑफ नाइट स्काई ब्यूटी ऑफ नाइट. ओके चुपचाप चमकते तारों की महफिल जब रात सजाती है तो चुपचाप चमकते तारों की तो रात को हमें पता है स्काई में आसमान में क्या आते हैं तारे है ना तो वो कैसे चमकते हैं चुपचाप चमकते हैं दैट इज साइलेंटली दे आर शाइनिंग. चुपचाप मीन्स साइलेंटली साइलेंटली द स्टार्स आर शाइनिंग चमकते हैं. महफिल जब रात सजाती है रात को ये चमकते तारे सजाते हैं दैट इज़ द नाइट स्काई इज बींग डेकोरेटेड बाय दीज स्टार्स. The stars are decorating the sky, isn't it? The beauty of night comes out through this stars and the moon, है ना. तो इसमें क्या कहते हैं चुपचाप चमकते तारों की महफिल जब रात सजाती है. महफिल means you can say सभा या when some function is going on, we'll decorate the place, no? The decorated place that is called महफिल or we can say a सभा. Okay, so इस रात की सभा को कौन सजाता है चमकते तारे है ना. चमकते तारे उस नाइट स्काई को सजाते हैं मतलब डेकोरेट्स. जब चांद शाम से उठता है दिल की दुनिया जग जाती है तो नाइट स्काई में केवल तारे हैं नहीं और कौन है चांद भी है ना. तो वो जो ब्यूटीफुल चांद है वो चांद कैसे उठता है हाउ इट राइजेस शान से उठता है. शान से मतलब विथ प्राइड अभिमान तोड़े ले. सो द नाइट स्काई वी कैन सी द प्राइड ऑफ द मून एंड द स्टार्स. ओके तो जब चांद शान से उठता है दिल की दुनिया जग जाती है. क्या कहते हैं कभी तो रात को तारे चमकते हैं और जो चांद है वो शान से उठता है ना अभिमान तोड़े चंद्रन उदिक्यू. अपन इंदा वड़ा पा रही ना दिल की दुनिया जग जाती है. दिल मतलब हमारा हृदय और हमारा वी कैन से आवर माइंड. ओके सो इट इज़ फुल ऑफ लाइक हैप्पीनेस एंड फुल ऑफ होप्स इज़न्ट इट. नाइट टाइम वी थिंक ऑफ आवर फैमिली एवरीवन हूएवर गोज आउट इन द मॉर्निंग वी पेरेंट्स एवरीवन कम्स बैक एट होम एंड वी शेयर मेनी थिंग्स एट होम विथ आवर चिल्ड्रन इज़न्ट इट. चिल्ड्रन आर ऑल्सो वेटिंग फॉर अस टू कम बैक होम सो इट इज़ द टाइम ऑफ sharing and happiness, isn't it? So, दिल की दुनिया जग जाती है तो उसमें our heart is full of love for our family and for everything. So, दिल की दुनिया जग जाती है तो सबका दिल प्यार से भर जाता है. ओके तो दिल की दुनिया जग जाती है कुछ पता नहीं लेकिन ज़रूर वह संदेशा कुछ पाती है. तो कवि यहाँ कहते हैं कुछ पता नहीं we don't know, I don't know. लेकिन ज़रूर बट डेफिनेटली वह संदेशा कुछ पाती है. वी गेट सम मैसेज सम संदेश वी गेट फ्रॉम दिस नाइट टाइम. ओके वी डोंट नो व्हाट इट इज़ बट वी गेट सम मैसेज दैट इज़ द मैसेज ऑफ शेयरिंग गिविंग एंड स्प्रेडिंग लव. ओके सो यहाँ पे कवि क्या कहते हैं हमें पता नहीं है लेकिन हमें कुछ संदेश ज़रूर ये रात हमें लेकर आती है. सो हे जग के सृजनहार प्रभु the creator of this whole world he's praising god as the creator of the whole world and he's saying he jag ke sirjanhar prabhu tab yaad tumhari aati hai I think of you I remember you. to bachcho ab dekhiye third stanza isme kavi barish ki sundarta ka varnan karte hain to isme kavi kya kehte hain jab chamcham boondein girti hain बिजली चमचम कर जाती है तो बारिश की जो बूंदे हैं बूंदे मतलब ड्रॉप्स हाँ तो ये ड्रॉप्स ऑफ रेन हाउ इट फॉल्स विद द साउंड चमचम. ओके सो ये चमचम करके बूंदे गिरती हैं मतलब द रेन ड्रॉप्स विल बी फॉलिंग विद द साउंड और बिजली चमचम कर जाती है. बिजली मतलब लाइटनिंग तो लाइटनिंग भी चमकती है ना. तो लाइटनिंग कैसे इट शाइन्स एंड इट कम्स एंड गोज़ तो मैदानों में वन बागों में जब हरियाली लहराती है
तो बारिश के समय बूंदें गिरती है और बिजली चमकती है, फिर क्या होता है, मैदान में वन बागों में सब हरियाली लहराती है। तो हमें आफ्टर द समर व्हेन इट रेन्स व्हाट दे आर सेइंग, मैदानों में वन बागों में, सो इन द मैदान और फॉरेस्ट एंड द गार्डन्स और इट विल बी फुल ऑफ ग्रीनरी, द हरियाली विल बी स्प्रेड एवरीवेयर आफ्टर द रेन। ओके, तो मैदान में वन बागों में क्या लहराती है, हरियाली लहराती है, मतलब ग्रीनरी। ओके, जब ठंडी ठंडी हवा कहीं से मस्ती ढोकर लाती है तो उस समय कैसी हवा बहती है, ठंडी ठंडी, ठंडी ठंडी मतलब बारिश में कैसी हवा होती है, कूल ब्रीज, है ना। तो द कूल ब्रीज विल ब्लो इन दिस रेनी सीजन एंड इट विल ब्रिंग फ्रॉम समवेयर, इट विल ब्रिंग वॉट, इट विल ब्रिंग मस्ती ढोकर लाती है, इट विल ब्रिंग एन्जॉयमेंट, इट विल ब्रिंग जॉय। यू नो ड्यूरिंग रेन चिल्ड्रन विल प्ले आउटसाइड द रेन, नो चिल्ड्रन लाइक्स टू प्ले आउटसाइड इन द रेन, सो वॉट इट ब्रिंग्स, इट इज़ ब्रिंगिंग हैप्पीनेस, इट इज़ ब्रिंगिंग जॉय। सो दे आर सेइंग द कूल ब्रीज विल ब्रिंग मस्ती, मस्ती ढोकर लाती है। हे जग के सृजनहार प्रभो तब याद तुम्हारी आती है। तो ये सब देख कर हमारे कवि को किसकी याद आती है, भगवान की याद आती है। तो कवि कहते हैं हे जग के सृजनहार प्रभो तब याद तुम्हारी आती है। चिल्ड्रन वी ऑल्सो शुड फील ब्लेस्ड एंड वी शुड फील दैट गॉड हैज़ क्रिएटेड एवरीथिंग फॉर अस एंड वी हैव टू सेफ गार्ड दीज थिंग्स, वी हैव टू सेफ गार्ड द ब्यूटी ऑफ नेचर, राइट। सो वी शुड ऑल्सो थैंक, वी शुड बी ग्रेटफुल टू गॉड फॉर ऑल दीज थिंग्स। ओके, सो दैट इज़ द पोएम, और आपको भी होप, आई होप यू लाइक द पोएम। नाउ यू हैव टू राइट दिस पोएम इन द फाइल एंड यू हैव टू राइट द मीनिंग्स ऑल्सो। ओके, सो दैट्स ऑल इन दिस क्लास, बाय, टेक केयर, ओके।